नमस्कार दोस्तों, सर्दियां स्टार्ट होते ही कई लोगों की सर्दी खांसी जुकाम होना स्टार्ट हो गई है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं ऐसी चीज बताने वाला हूं जिससे कि आप सर्दी खांसी जुकाम को बिल्कुल खत्म कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे या फिर मुझे फर्स्ट टाइम देखा हो तो एक बार चैनल को विजिट करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको ऑटोमेटिक मिल जाए। देखिए, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक रामबाण इलाज बता रहा हूँ, घरेलू नुस्खा बता रहा हूँ। कुछ मत कीजिए, एक कटोरी पानी लीजिए, ठीक है, 5 उसके अंदर तुलसी के पत्ते डालिए, थोड़ी सी अदरक डालिए और थोड़ा सा काली मिर्च डाल लीजिए, 2 लौंग डाल लीजिए। इसको अच्छी तरीके से पानी के अंदर गर्म कीजिए या फिर इसका काढ़ा बनाइए, पीना स्टार्ट कर दीजिए जिससे कि आपकी इम्यूनिटी पावर मजबूत हो जाती है। सो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक प्यारा सा लाइक, प्यारा सा कमेंट, वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा।